नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी अपने एंड्रॉयड फ़ोन में आईफ़ोन की तरह रिंगटोन लगाना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि जैसे आईफ़ोन में किसी का कॉल आता है, अगर नंबर सेव है तो उस नाम को अनाउंस करता है रिंगटोन के साथ, अगर सेव नहीं है तो नंबर को अनाउंस करता है रिंगटोन के साथ। तो वैसे ही आप भी करना चाहते हैं अपने एंड्रॉयड में, तो आपको आना होगा कॉल के फंक्शन में, 3 पॉइंट पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे मिल जाएगा कॉलर आईडी अनाउंसमेंट। इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा अनाउंस कॉलर आईडी ऑलवेज, नेवर और ओनली व्हेन यू यूज हैंडसेट। अगर आप हमेशा सुनना चाहते हैं तो ऑलवेज क्लिक कीजिए, कभी नहीं सुनना चाहते हैं उसके नाम को तो नेवर कीजिए। और ऐसे ही और टिप्स जानने के लिए प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।